सो फ्रेंड्स, ये है लैक्मे की क्रीम, लूमी क्रीम मंगाई है और इसका प्राइस है, एंड फ्रेंड्स इसका प्राइस है 299। और देखते हैं कैसा इसका टेक्सचर है। ऐसे आई है, ट्यूब जैसा आया है और इतनी बड़ी हुई ना, थोड़ी बड़ी हुई। इसका टेक्सचर क्रीमी टाइप का है। ब्लेंड नहीं हुआ।